ऑल योर सपोर्ट, आई एम बैक। और आपको जैसे कि पता है मैं अभी अपना सेटअप बनाने में लगा हुआ हूँ। सो मैं अपना ओल्ड कीबोर्ड जो है वो रिप्लेस करना चाहता था। सो आई वाज लुकिंग फॉर अ गुड RGB मैकेनिकल कीबोर्ड एंड आई फाउंड दिस। सो मैंने कंपनी को अप्रोच किया और पूछा कि क्या ये मुझे एक रिव्यू सैंपल दे सकते हैं, एंड दे वर सुपर कूल विद इट। सो ये है लाइफटेक का फैंटम RGB मैकेनिकल कीबोर्ड। इसकी कॉस्ट अराउंड 2000 रुपीज़ है और ये प्राइस पॉइंट में और कोई कंपनी फिलहाल के टाइम पे कोई मैकेनिकल RGB कीबोर्ड ऑफर नहीं कर रही है। थोड़ी सी ज़्यादा प्राइस में आपको मिल जाएगा और कीबोर्ड्स, बट इसकी प्राइस अभी फिलहाल के टाइम पे मार्केट में सबसे कम है अगर हम मैकेनिकल कीबोर्ड को देख रहे हैं तो। पैकेजिंग इज गुड, सो लेट्स ओपन इट अप। बॉक्स में हमको एक कीबोर्ड मिलता है, एक हैंड रेस्ट मिलता है जो कि डिटैचेबल है, मतलब काफ़ी सही बात है, और कुछ एक्स्ट्रा कीज मिलती है विच इज़ ऑल्सो गुड। इसके बारे में हम बाद में डिटेल में बात करेंगे। सो अभी के लिए इसको रखते हैं साइड में। लेट्स टॉक मोर अबाउट दी कीबोर्ड। तो ये कीबोर्ड जो है ये पूरा का पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है, इस वजह से इसकी प्राइस पॉइंट में काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। और इस प्राइस पॉइंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको कुछ वैसे भी खास मिलता नहीं है मैकेनिकल के मामले में। तो प्लास्टिक ही सही, लेकिन काफ़ी अच्छी और स्टडी प्लास्टिक इधर हमें दी गई है। अगर हम इस कीबोर्ड के बैक साइड पर जाए तो यहाँ पर हमें 2 स्टैंड ऑफ मिलते हैं, जिसको कि आप मतलब रेगुलरली अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा ऊपर रखना है तो आप ऊपर रख सकते हो, नीचे रखना है तो नीचे रख सकते हो। और इसकी जो केबल्स है वो 1.5 मीटर्स तक की लॉन्ग है, और जो USB यूज़ किया है वो गोल्ड प्लेटेड है। साथ में उसके ऊपर आपको कैप भी दी जाती है। अब बढ़ते हैं हमारे कीबोर्ड के फीचर्स पर। सबसे पहले तो ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है जो इसकी प्राइस को पूरी तरीके से जस्टिफाई करता है। और ये जो हमको इधर एक हैंडरेस्ट मिलता है, चलो कुछ इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो ये भी पूरा प्लास्टिक का बना हुआ मिलता है हमें, और अगर आप इसको लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहो तो नहीं लगा सकते हो, आपकी पसंद आपकी मर्जी है। मैं पर्सनली इसको यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि आई लाइक हैंडरेस्ट। तो यार चलो फिर इसे फिक्स करके ले लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा फायदे की चीज़ है। अगर आप एक यूट्यूबर हो तो देखो आप इसको ऐसा तो रख ही सकते हो, साथ में कभी अगर आपको आपके डेस्क पे स्पेस ज़्यादा चाहिए हो या कुछ आपको थोड़ा शूट करने के लिए स्पेस चाहिए हो तो आप इसे ऐसा खड़ा भी स्टैंड वाइज भी यूज़ कर सकते हो। वैसे ये फीचर्स कंपनी की तरफ से तो नहीं था, लेकिन भाई जुगाड़ तो जुगाड़ है ना, अभी वो किसी भी तरीके में हो। सही है कि नहीं? #इंडियन आज जुगाड़, ये तो पक्की बात है। वैसे भी अपने खून में जुगाड़ ज़्यादा दौड़ता है। तो जुगाड़ से ज़्यादा है, आपको पता है एक बंदा इंटरनेट पर लोगों को फ्री में जुगाड़ सिखाता है। आपको कुछ नहीं करना है, बस वो नीचे सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक कर देना है और आपको हर हफ्ते एक नए जुगाड़ मिलते रहेंगे। वैसे सेल्फ प्रमोशन बहुत हो गया, तो अब बात कर लेते हैं कुछ RGBs के बारे में। तो इस कीबोर्ड में ज़रा RGB की तंगी है, मतलब ये जो RGB है आपको इधर सिंगल LED RGB मिलती है। अभी वो उसको हम वैसे एक्चुअली RGB तो नहीं बोल सकते, मतलब कि ये एक बिल्कुल से नॉर्मल LED है जो कि कलर चेंज नहीं करती है, यानी कि एक सिंपल LED है, RGB नहीं है, बट इसको RGB करके एडवर्टाइज किया गया है। डोंट नो व्हाई। प्रोडक्ट इज रियली गुड एक्चुअली, बट यार ये LED है तो यार LED बोलना ही सही होगा। सो विल स्टिक विद LEDs। तो ये जो LEDs है ये पूरी एक लाइन में एक कलर की आपको LEDs दी जाती है, और हर लाइन में आपको अलग अलग LEDs दी गई है जो कुछ हद तक एक RGB कीबोर्ड का लुक क्रिएट कर देती है। लेकिन बात अभी तो इंटरेस्टिंग होना स्टार्ट हुई है। इसकी कीज में आपको कई सारे इफेक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि आप ये देखो, इसके सारे इफेक्ट्स एक बार शो कर देता हूँ मैं, फिर आप खुद डिसाइड कर लेना कि एक्चुअली में आपको RGB इस कीबोर्ड में कैसी लगी। सो हियर वी गो।
RGBs तो आपने देख लिया और काफ़ी सारे अच्छे जो इफेक्ट्स हमें दिए गए हैं मौजूद है इस कीबोर्ड के अंदर। तो अब बात करते हैं कीज़ के बारे में। भाई कीबोर्ड का वीडियो है तो स्विचेस के बारे में तो बात होनी लाजमी है। तो देखो इसका कुछ साउंड इफेक्ट जो है यानी कि क्लिक का साउंड वो कुछ इस तरीके का आता है। हाँ, कुछ बटन अलग साउंड करते हैं और कुछ थोड़ा अलग। इसका एक रीज़न है कि ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड तो है बट आई थिंक ये एक चाइनीज़ ब्रांड से आया हुआ है। दे आर नॉट बैड एट ऑल बट द बिग थिंग इज दे आर नॉट चेरी MX स्विचेस, यानी कि कोई और कंपनी के स्विचेस हैं। बाकी चेरी MX होती तो प्राइस भी और ज़्यादा बढ़ जाती, तो वो भी एक फैक्टर है हमें दिमाग में रखना चाहिए। इनफैक्ट जो आपको ओरिजिनल चेरी MX के साथ में मिलता है वो हमें TVS का कीबोर्ड मिलता है, आपको जैसे पता ही होगा अगर आप लोगों ने देखा है तो वीडियोस बहुत है इसके ऊपर वीडियोस, तो वो अराउंड इससे ज़्यादा प्राइस का मिलता है। उसमें RGBs भी नहीं है वैसे। इनफैक्ट मैं तो ये बोलूँगा कि दे आर प्रीटी क्लोज टू चेरी MX विच इज़ रियली नाइस इन माई ओपिनियन। अब मेरे जैसे गरीब के पास तो चेरी MX नहीं है बट बंदे के दोस्त बहुत है भाई, सो जुगाड़ लग जाता है। अब ये सब तो ठीक है भाई, लेकिन अगर ये चेरी MX नहीं है तो क्या ये जल्दी ख़राब होगी? तो नहीं भाई, नहीं होगी जल्दी ख़राब। इनफैक्ट इन लोगों ने इसका भी ध्यान दिया है कि अगर आपकी स्विचेस कभी ख़राब भी हो जाती है तो इन लोगों ने आपको एक्स्ट्रा स्विचेस प्रोवाइड किए जिसको आप निकाल कर रिप्लेस कर सकते हो जब भी आपकी मर्जी, आप कभी भी जब भी चेंज करना चाहो, और इसकी लाइफ को आप और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। तो मेरे एक्सपीरियंस की बात की जाए तो यार मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इस कीबोर्ड के साथ। मैं लगभग अभी 1 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ, 1 मंथ से, यस 1 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस लगा इस कीबोर्ड में भाई, मतलब कतई अच्छी फीलिंग आती है। अरे कटर कटर मतलब बस करते जाओ, कटर कटर टाइप करके देखो, मतलब दिल खुश हो जाएगा। सो मुझे लगता है एक्चुअली ये पूरी तरीके से वर्थ करता है, अपनी प्राइस को पूरी तरीके से जस्टिफाई करता है। और आपके क्या ओपिनियन है बताओ मुझे नीचे कमेंट्स में। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक मारो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और सब्सक्राइब करे बिना तो जाना नहीं है आपको इधर से, नहीं तो मैं अपनी शक्ल आपके सपने में आकर दिखाऊंगा। #face reveal 2.0 सपने में, वो भी। और आप देखकर सब्सक्राइब कर दोगे मतलब डर के मारे, तो अभी कर दो। वाकई ऐसा होता है, एक बार मेरे साथ भी हुआ है। मेरे पास कुछ शक्तियाँ ऐसी ऊपर वाले ने, मतलब मेरे बदन में बहुत मस्त मस्त शक्तियाँ दी। तो यार बस चिल मारो, और बिग थैंक्स फॉर ऑल द पीपल्स हु हैव बीन सपोर्टिंग मी फ्रॉम दिस लॉन्ग टाइम। मैं आप लोगों का बस शुक्रिया कर सकता हूँ और उसके अलावा कुछ नहीं कर सकता हूँ। बट थैंक्स फॉर ऑल योर सपोर्ट एंड आई एम बैक ऑन ट्रैक। और कोशिश करूँगा कि अभी रेगुलर पोस्ट करूँ बट हो नहीं पाता है। सो या गाइस, बिग थैंक्स। सो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अलविदा, बाय गाइस।